જેમ આજુ 4 દિવસ ભારે વરસાદની આગાહી છે આવતીકાલે ભારતીય આતિભારે વરસાદની આગાહી અરબી સમુદ્રમાં ડિપ્રેશન સક્રિય થતા એક સપ્તાહ વરસાદ વરસશે કાльти 2 દિવસ અમદાવાદમાં ભારે વરસાદનું અનુમાન વ્યક્ત કરવામાં આવ્યું છે સત્યાવીસ ઓક્ટોબરે ગાંધીનગરમાં ભારે વરસાદની આગાહી દક્ષિણ ગુજરાતના તમામ પોર્ટ ઉપર ત્રણ નંબરનું સિગ્નલ લગાવાયું છે ઉત્તર ગુજરાત તરફના પોર્ટ પર એક નંબરનું સિગ્નલ લગાવવામાં આવ્યું અમરેલી સહિત સૌરાષ્ટ્રના કાંઠાના બંદરો પર ત્રણ નંબરનું સિગ્નલ છે અરબી સમુદ્રમાં સર્જાયેલી સિસ્ટમના કારણે માછીમારોને દરિયો ન ખેડવાની સૂચના આપવામાં આવી છે અને સમુદ્ર તટ ઉપર નાગરિકોને ન જવા માટે અપીલ કરવામાં આવી છે आने वाले सात दिनों के लिए प्रोकास्ट की बात करेंगे तो उसमें गुजरात स्टेट के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं जिसमें लाइट टू मॉडरेट ट्रेन तो का पूर्वानुमान है और वार्निंग की बात करेंगे तो हैवी रेनफॉल वार्निंग के लिए आने वाले चार दिनों के लिए गुजरात रीजन के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और सौराष्ट्र के लिए बात करेंगे तो आज के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग और कल के लिए वेरी हैवी रेनफॉल की वार्निंग उसके बाद दे थ्री और देरपुर के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और आज के लिए जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर हैवी रेनफॉल की वार्निंग है वो डिस्ट्रिक्ट है भरूच सूरत नवसारी वलसाड़ दमन दादरा नगर हवेली तापी और डांग डिस्ट्रिक्ट शामिल है और सौराष्ट्र रीजन के लिए गिर सोमनाथ अमरेली और भावनगर डिस्ट्रिक्ट शामिल है और कल के लिए सौराष्ट्र में जहाँ पर हेरी हैवी रेनफॉल की वार्निंग है वो डिस्ट्रिक्ट है भावनगर अमरेली और बोटा डिस्ट्रिक्ट शामिल है और इसके अलावा सौराष्ट्र के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं जिसमें हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और साउथ गुजरात के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं जिसमें कल के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और फिशरमैन वार्निंग की बात करेंगे तो आने वाले पाँच दिनों के लिए फिशरमैन की वार्निंग है और सिग्नल की बात करेंगे तो साउथ गुजरात पोस्ट के लिए एल थ्री सिग्नल है और नॉर्थ गुजरात पोस्ट के लिए डीसीबल सिग्नल की वार्निंग है नॉर्थ गुजरात कोस्ट के लिए